व्यूअर कैसे हैं आप? पोजीशन ठीक हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आपकी खिदमत में हाजिर के कॉमनर एस सिरप कॉमनर ई सिरप हाजिर किया। खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है, बहुत ही एक्टिव सिरप है। 120 ml है। पेट को कपने का खांसी के लिए, खुशक खांसी के लिए बहुत ही अच्छे। इसकी कीमत 62 है प्राइस इसकी, और बहुत अच्छा सिरप है। सुबह शाम एक एक चम्मच पिए आप, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा।